तो कैसे हो गाइज, ये मेरा पहला व्लॉग है। मैं इंडिया में रहता हूँ। आज से रोज व्लॉग आएंगे इसी चैनल पर। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लो। यहाँ से डरा दिया यार। चलो यहाँ कोई आंटी से बात करते हैं। आंटी सुनो, भाग यहाँ से बंदर। लगता है गलत गाली में आ गया।